सती जी ने भगवान श्री राम से पूछा, हे प्रभु मुझे ज्ञात हो गया आप ही साक्षात श्री हरि नारायण हैं। हे प्रभु आप कृपया करके बताइए आप महादेव की भी वंदनीय कैसे हो गए। तब श्री राम ने कहा, हे देवी, हे देवी। तो श्री राम ने कहा, हे देवी, एक समय भगवान शिव ने अपने परम धाम, तो आज जैसे पूछा भगवान, सती माता ने सदैव महादेव के आप वंदनीय कैसे बन गए। तो श्री राम ने कहा, हे देवी, एक समय भगवान शिव ने अपने परम धाम में विश्वकर्मा जी को बुलाया और विश्वकर्मा को बुलाकर उनके द्वारा अपनी गौशाला में एक ऐसा रमणीक भवन बनाया। गौशाला थी महाराज जी, राम जी कह रहे हैं। भगवान शिव ने परम धाम में विश्वकर्मा जी को बुलाया और विश्वकर्मा जी को बुलाकर उनकी गौशाला के भीतर में एक ऐसा रमणीक भवन बनाया बंधुओं, उसमें ऐसा श्रेष्ठ सिंहासन का निर्माण किया। उसके बाद भगवान शिव ने सभी देवताओं को, सिद्धों को, ऋषियों को बुलाया और बैकुंठ धाम में साक्षात भगवान श्रीमन नारायण हरि निवास कर रहे हैं, उस बैकुंठ धाम से भगवान श्रीमन नारायण को बुलाया। और जैसे भगवान श्रीमन नारायण को बुलाया, सबके सामने उस सिंहासन को बनाया। सब ऋषि मुनि गंधर्व विचार करते, बोले इस सिंहासन पर शिव जी स्वयं बैठे, पर शिव जी उस आसन पर नहीं बैठे। सबके सामने भगवान श्री हरि को उस आसन के ऊपर विराजमान कर दिया और उनके मस्तक पर सुंदर मुकुट बांधकर उनका गोपेश के पद पर अभिषेक किया शंकर जी। इसलिए वृंदावन में बने गोपेश्वर महादेव, गोपेश के पद पर अभिषेक किया। भगवान शिव ने सभी देवताओं के सामने अपनी पराधीनता स्वीकार करते हुए ब्रह्मा जी से कहा कि आज से संसार में भगवान श्रीमन नारायण सबके पूज्य हैं, सबके वंदनीय हैं। हे नारायण, आप आज से जगत पूज्य होंगे और आपके भक्तों को मैं मोक्ष प्रदान करूंगा। आप सदैव मुझसे भी अजय रहेंगे। आज से आपका यही स्थान गोलोक कहलाएगा। आप इसी गोलोक में निवास करेंगे। गोलोक इति विख्यातम भविष्यति महोज्ज्वलम। भगवान श्री राम कहते हैं, माता सती, यही कारण है कि भगवान शिव स्वयं मुझे प्रणाम करते।